expectation, भाई सामने बंदा है, देख के। और भाई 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 कसम से क्या ही तो मारा भाई, आप तो वन टैप किंग निकले। अरे थैंक्स भाइयों। भाई मुझे भी तेरे जैसा खेलना सिखा दे यार, प्लीज मना मत करना। अरे क्यों नहीं? भाई आपको तो रॉक एफ के साथ 1 वर्सेस 1 करना चाहिए। नहीं वाइट सिंपल 4। अरे भाई तो हैकर के साथ भी वर्सेस करेंगे तो उसका तंबू बना देंगे। अरे शुक्रिया दोस्तों। भाई जल्दी गेम बैक कर, मुझे तेरा ऑटोग्राफ लेना है। मुझे भी reality, लुबड़ा अच्छे से खेल, सामने बंदा है, तू मरेगा तो सबका रैंक माइनस हो जाएगा। अबे तुम लोग चिंता मत करो, मैं वन टैप किंग हूँ। ये देख वन टैप। अबे ऐसा वन टैप तो मैं बचपन में मारा करता था। अबे तुक्का लग गया होगा। अबे ये तो मेरा डैमेज किया हुआ बंदा था। मजाक कर रहे हो ना तुम दोनों? मजाक तो हम लोगों को तेरा गेम प्ले लगा। इतना टट्टी। अबे किसने इन्वाइट किया रे इस लुबड़े को? अबे वन टैप तो मारा और क्या चाहिए? लुबड़ा बंदों को मार के खुद को वन टैप किंग समझता है। अबे ये तो खुद बॉट है।